रामचिरैया को इंग्लिश में किंगफिशर कहते हैं। गिद्ध को इंग्लिश में वल्चर कहते हैं। धनेश को इंग्लिश में हॉर्नबिल कहते हैं। फाख्ता को इंग्लिश में डव कहते हैं। नीलकंठ को इंग्लिश में ब्लू जय कहते हैं। जलमुर्गी को इंग्लिश में लून कहते हैं। राजहंस को इंग्लिश में फ्लेमिंगो कहते हैं। हुदहुद को इंग्लिश में हुप्पो कहते हैं। कठफोड़ा को इंग्लिश में वुडपेकर कहते हैं। टीटहीटी को इंग्लिश में पैबिट कहते हैं।